क्या आपको पता है कि दुनिया के सबसे ताकतवर और रहस्यमयी पक्षी क्या हैं? है हर्पी ईगल। यह कोई साधारण पक्षी नहीं, बल्कि जंगल का सच्चा राजा है। हर्पी ईगल दुनिया के सबसे बड़े और ताकतवर ईगल्स में से एक है। यह पक्षी साउथ अमेरिका के घने जंगलों में पाया जाता है। इनके पंखों का फैलाव लगभग 7 फीट तक होता है और वजन 10 किलो तक। हर्पी ईगल की नजर इतनी तेज होती है कि वो 200 मीटर दूर से भी शिकार को देख सकता है। इनका मुख्य भोजन बंदर और स्लॉथ होते हैं और ये शिकार करने के लिए 50 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से झपटते हैं। हर्पी ईगल को जंगलों का संतुलन बनाए रखने वाला जंगल का संरक्षक भी कहा जाता है, लेकिन जंगल कटने के कारण इनकी संख्या धीरे धीरे घट रही है।